Hello students, welcome again to my class. In this class I define the diagrammatic and graphical representation of data. So we start through this presentation. Last time I defined the what is use of data and how many types of the data is there. So data is in the term of numerical, we define through three terms. First is an individual series, second is a discrete series, and third is continuous series. But all the data represent through a diagram and graphical. So what is the importance what is the importance of diagrams and graphs to represent our data? So before the starting of the graphical representation, we know that what's the diagrams and how it is utilized in the define the particular data. So one of the most convincing and appealing ways, which is statistical result, may be represented through our diagrams and our graphs. Just one diagram is enough to represent a given data more effectively than thousands words. It is easy to understand diagrams even for ordinary pupils. Many times data is not be show the data not be show a full clarification of what you will find what you find in your data. So if you represent in a term of diagram, if you represent the graph, it easily to define and understand by the pupils what we are doing in the calculation, in the data calculation, and why we use these data for study. If we term a diagram is a visual form of presentation of statistical data because we study of the data, and the statistical data is represent the past data where we get through the study, through the secondary modes, and we analyze what is the situation will be in future and we'll forecast the situation. So jo bhi diagram hota hai wo ek physical visual form hota hai presentation of statistical data ka jo data humne past mein liya hota hai. To yahan pe jo bhi ek diagram hota hai wo highlight karta hai jo bhi basic facts hote hain, relationship hota hai between a data and how to be represent in the future scenario. Kaise represent kar rahe hain, kya relationship show kar rahe hain. To diagram is a most important आपका एक वे हो जाता है टू डिफाइन योर थॉट्स एंड थिंग्स टू अनदर पर्सन या ग्रुप्स को. अगर सेकेंड पॉइंट की बात करें, इफ वी ड्रॉ द डायग्राम ऑन द बेसिस ऑफ द डेटा कलेक्टेड, दे विल इजी टू अंडरस्टैंड एंड अप्रिशिएटेड बाई ऑल. अगर हम सिंपल सा एक डेटा रिप्रेजेंट करें, न्यूमेरिकल डेटा रिप्रेजेंट करें, तो नो बडी इज इंटरेस्टेड ऑन दीज डेटा. तो हम अगर डायग्राम के थ्रू करते हैं तो लोग उसको आसानी से समझते हैं और अप्रिशिएट करते हैं कि इतना अच्छे से रिप्रेजेंट किया गया है. सो जो रिप्रेजेंटेशन इज अ पार्ट है दैट इज मोस्ट इंपॉर्टेंट टू इन्फ्लुएंस टू अनदर पर्सन व्हाट यू वांट टू शो दैट. आप क्या शो करना चाह रहे हैं, क्या बताना चाह रहे हैं, कैसे आपकी थिंक दूसरों से अलग है. सो यू नीड द स्टैटिस्टिकल डेटा एंड देन यू डिफाइन द दीज स्टैटिस्टिकल डेटा इन टर्म्स ऑफ द डायग्राम्स. इट इज रेडिली intelligible and save a considerable amount of time and energy. तो यहाँ पे हमें इतना टाइम आपको एनर्जी की जरूरत नहीं होती है टू डिफाइन द पर्टिकुलर डेटास के लिए कि हम दूसरे को समझाएं कि ये हमने किया है, इस तरह से हमने किया है. यू शो ओनली द रिजल्ट. रिजल्ट का आपको डिफाइन करने की जरूरत होती है. तो वो एक हम इजिली वे से जिसमें हमारा टाइम भी कम लग रहा है, एनर्जी भी कम लग रही है, तो वो हम डायग्राम के थ्रू दिखा सकते हैं. अगर इंपॉर्टेंस ऑफ द डायग्राम और ग्राफ्स की बात करें तो सबसे पहला इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है दैट दे आर अट्रैक्टिव एंड इम्प्रेसिव. लॉट ऑफ द मोड ऑफ टू शो द डायग्राम्स, जैसे आप पाई चार्ट्स का भी यूज कर सकते हैं, बार डायग्राम का यूज कर सकते हैं. तो कई तरह के आपके डायग्राम्स यूज होते हैं, जैसे जहाँ पे आप पर्टिकुलरली वो बहुत अट्रैक्टिव और इम्प्रेसिव हो सकता है इन फ्रंट ऑफ द अदर्स. तो दे मेक डेटा सिंपल और इंटेलिजिबल हो जाता है, बहुत आसानी से उसको डेटा को समझाया जाता है, लोग आसानी से प्रेडिक्ट कर सकते हैं, समझ सकते हैं कि क्या चीज़ बताने की कोशिश करी गई है. कंपैरिजन बहुत ही आसानी तरीके से हो जाता है. यू नो नीड अबाउट द कैलकुलेशन, आपको कैलकुलेशन करने की जरूरत नहीं पड़ती है, आप डायग्राम को देख के कंपैरिजन कर सकते हैं एंड व्हाट यू विल फाइंड, ये आराम से दूसरे लोगों को बताने की भी जरूरत नहीं पड़ती है. यहाँ पे जो डायग्राम्स और ग्राफ का होता है सबसे मेन इंपॉर्टेंट होता है वो टाइम और लेबर का, कि हाउ मच टाइम यू टेकन टू डिफाइन द ऑल योर डेटा. तो यहाँ पे आपका टाइम भी सेव होता है और आपका जो हार्डवर्क है वो भी सेफ होता है टू टू शो योर नॉलेज इन फ्रंट ऑफ अदर्स.
दे हैव यूनिवर्सल यूटिलिटी, हर जगह इसी का यूज़ होता है टू डिफाइन द डेटा, तो ईजिली लोग एक्सेस कर लेते हैं, अंडरस्टैंड कर ले जाते हैं, एंड इट प्रोवाइड अ मोर इन्फॉर्मेशन कंपेयर टू द डेटाज, न्यूमेरिकल डेटाज. यहाँ पे बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन मिल जाती है कंपेरेटिव, अगर हम न्यूमेरिकल डेटाज को देखेंगे तो यहाँ पे जो डायग्राम होते हैं न्यूमेरिकल डेटाज में, इशू ये होता है कि आप जब भी न्यूमेरिकल डेटा रिप्रेजेंट करते हैं तो जिसको उस चीज़ की नॉलेज होती है ही ओनली अंडरस्टैंड वॉट यू आर डू. बट जब हम डायग्राम और ग्राफ्स शो करते हैं तो जो जिसको उस सब्जेक्ट की नॉलेज नहीं होती है, उसके बारे में कुछ ही पता नहीं होता है, फिर भी वो उस चीज़ को आसानी से समझ लेता है क्योंकि इट इज़ सम ऑफ द रिप्रेजेंटेशन ऑफ, आपका डायग्राम और ग्राफ के टर्म में रिप्रेजेंट होता है, तो बहुत ईजिली वो उस चीज़ को इन द डेप्थ में नहीं जाके, मतलब ये जो उसके अंडरस्टैंडिंग होती है जो उसे इंक्लूड करती है उस टॉपिक को, वो आसानी से वहाँ पे वो समझ जाता है और मेमोराइज आसानी से कर ले जाता है, क्योंकि जो इफेक्ट्स होते हैं डायग्राम्स के होते हैं वो माइंड में एकदम मेमोरी के टर्म में आ जाते हैं. सो इट इज़ द बेसिक इंपॉर्टेंस ऑफ द डायग्राम्स एंड ग्राफ्स. अगर जनरल रूल्स की बात करें फॉर अ कंस्ट्रक्टिंग डायग्राम, तो जो डायग्राम होता है उसको हमेशा नीटली ड्रॉ करना चाहिए ताकि वो अट्रैक्टिव दिखे रहे. द मेजरमेंट ऑफ द ज्योमेट्री फिगर यूज इन अ डायग्राम शुड बी एक्यूरेट और प्रोपोर्शनल होने चाहिए. जो भी हम ज्योमेट्री फिगर बना रहे हैं वो उसका डायग्राम है, वो डायग्राम एक्यूरेट और प्रोपोर्शन के टर्म में होना चाहिए. क्यों बन रहा है? द साइज ऑफ डायग्राम शुड मैच द साइज ऑफ द पेपर. हरदम जो भी डायग्राम होता है वो हमेशा पेपर के साइज के अकॉर्डिंग ही डिफाइन करना चाहिए. एवरी डायग्राम मस्ट हैव अ सुटेबल बट शॉर्ट हेडिंग. डायग्राम को हमेशा करना चाहिए, क्या करना चाहिए कि डायग्राम को सुटेबल फॉर्म में बनाना चाहिए ताकि हेडिंग्स जो हो वो शॉर्ट हेडिंग्स के टर्म में आ जाए. ये नहीं कि आप उसकी पूरी स्टोरी डिफाइन कर रहे हो देन मेक योर डायग्राम, तो वहाँ पे वो इतना इफेक्टिव नहीं लगता है. कई बार 2 या 3 वर्ड इज सफिशिएंट टू डिफाइन द व्हाट यू मेक द डायग्राम. तो द स्केल शुड बी मैंशन इन द डायग्राम. जो आप जिस तरह के स्केल से आपने डायग्राम बनाया या ग्राफ बनाया है तो वो भी आपको डिफाइन करना होता है. डायग्राम शुड बी नीटली एंड एज वेल एज द एक्यूरेटली ड्रॉ विद द हेल्प ऑफ द ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट्स. देन नॉट ऑफ ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट्स इज दियर. जैसे ग्राफ अगर बनाते हैं तो हमारे पास ग्राफिकल पेपर्स होता है, डायग्राम अगर बनाते हैं तो उसके लिए अलग पेपर्स होते हैं, तो उनका यूज करना चाहिए. रीडर को ईजिली मस्ट बी गिवन आइडेंटिफिकेशन. इंडेक्स को भी बनाना चाहिए ताकि हमें पता चल सके कि जो डायग्राम का है उसका मीनिंग क्या है, उसको बनाने का मतलब मोटो क्या है, ये सब चीज़ें पता चलना चाहिए. फुटनोट्स हमेशा देने चाहिए बॉटम ऑफ डायग्राम के, आपने डायग्राम किसके लिए बनाया है, तो दैट इज़ अ फुटनोट ऑलवेज गिवन टू द बॉटम ऑफ द डायग्राम. इकोनॉमिक कॉस्ट एनर्जी शुड बी एक्सरसाइज इन द फॉलोइंग. जो भी कॉस्ट है उसको सेव करने के लिए, एनर्जी आपकी जो भी है उसको सेव करने के लिए हमें ड्राइंग्स डायग्राम को ड्रॉ करना पड़ता है. अगर टाइप ऑफ डायग्राम्स की बात करें तो कई तरह के डायग्राम्स होते हैं. 1 डायमेंशनल डायग्राम होता है, 2 डायमेंशनल डायग्राम्स होते हैं, 3 डायमेंशनल डायग्राम्स होते हैं, पिक्टोरियल एंड कार्टोग्राम्स होते हैं. तो कई तरह के टाइप ऑफ डायग्राम्स होते हैं, तो इसमें हम सब स्टडी करते हैं. कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो आपके सिलेबस में हैं, कुछ चीज़ें आपको नॉलेजेबल के लिए भी इसमें बता रहा हूँ, तो ये सारी चीज़ें आपके बेनिफिट्स के लिए ही हैं जिसमें हम कई तरह के डायमेंशंस के भी आप पढ़ते हैं. 1 डायमेंशनल डायग्राम, 2 डायमेंशनल डायग्राम, दैट इज़ अ बिहाइंड ऑल द वेरिएबल्स के टर्म में करते हैं. तो आइए आगे पढ़ते रहते हैं कि किस तरह के डायग्राम्स होते हैं. सो 1 डायमेंशनल डायग्राम्स की बात करें तो इन सच डायग्राम्स ओनली 1 डायमेंशंस. इस तरह के डायग्राम में सिर्फ 1 डायमेंशन होता है मेजरमेंट का, मतलब हाइट इज यूज एंड द विड्थ इज नॉट बी कंसिडर. हम हाइट का यूज करते हैं, विड्थ का कंसिडर नहीं करते. मतलब कोई भी अगर डायग्राम बना रहे हैं तो उसमें हाइट इज रिप्रेजेंटेशन, हाइट डिफाइन करती है क्या चेंजेस आ रहे हैं, हमें ये नहीं डिफाइन करता कि कितना ज्यादा नीचे विड्थ जो है वो चेंज हो रही है नहीं हो रही है, उस पर हम फोकस नहीं करते, तो हाइट पे. तो इस तरह के डायग्राम्स में आपके लाइन डायग्राम, सिंपल डायग्राम, मल्टीपल बार डायग्राम, सब डिवाइडेड बार डायग्राम, परसेंटेज बार डायग्राम, ये सब आते हैं. तो अगर हम इन चीज़ की करें तो A1x1 करते हैं. लाइन डायग्राम में सिंपली क्या होता है, मैनी आइटम टू बी शो, आप कई सारे आइटम शो कर सकते हैं. देयर इज़ नॉट मच ऑफ डिफरेंस इन देयर वैल्यूज. जब बहुत ज़्यादा कम वैल्यूज, जब डिफरेंसेस कम हो वैल्यूज के बीच में, तब लाइन डायग्राम का यूज़ होता है. इसमें सिंपल से यार वर्टिकल लाइन खींची जाती है अकॉर्डिंग टू द स्केल. जो डिस्टेंस होता है बिटवीन लाइन्स इज कैप्ट यूनिफॉर्म फॉर्म में जाता है. द लाइन मेक अ कंपेरिजन ईजी बट इट इज लेस अट्रैक्टिव. डायग्राम होता है वो आप कंपेरेटिवली ईजी आप यहाँ पे दे सकते हैं. फिगर में ऑलरेडी डिफाइन कि नंबर ऑफ चिल्ड्रंस हैं, उनकी फ्रीक्वेंसी है कि नंबर ऑफ चिल्ड्रंस कितने हैं. अगर जीरो की बात करें तो नंबर ऑफ चिल्ड्रंस ऐसे हैं जिनकी फ्रीक्वेंसी हो सकता है 10 साल जो बच्चे हैं वो 0 हैं, या हो सकता है 14 साल का बच्चा 1 ही है, 12 साल का बच्चा 1 ही हो, तो दैट इज नंबर ऑफ स्टूडेंट के बारे में कर सकते हैं.
तो लाइन डायग्राम में क्या होता है, अट्रैक्टिव कब होता है, लेकिन आप इजीली कंपेयर कर सकते हैं। सिंपल बार डायग्राम इन द टर्म ऑफ द कि आप हॉरिजेंटली डिफाइन करते हैं, हॉरिजेंटली और वर्टिकली दोनों टर्म से डिफाइन करते हैं। बार जो डायग्राम होता है वो हॉरिजेंटली और वर्टिकली दोनों तरह से बनता है। इसमें विथ में यूनिफॉर्म होने की बहुत जरूरत होती है। विथ में यूनिफॉर्म का मतलब है जो विथ होती है, जैसे 1 से 2 तक बना रहे हैं, दैट इज अ विथ। और स्पेस के लिए बहुत रिक्वायरमेंट होती है, इंटरविंग स्पेस बिटवीन द बार्स मस्ट भी इक्वल होना चाहिए। तो वाइल कंसिडरिंग अ सिंपल डायग्राम द स्केल इज डिटरमाइंड ऑन द बेसिस ऑफ द हाइएस्ट वैल्यू ऑफ द सीरीज, उसके बिहा पे बनाते हैं। डायग्राम अट्रैक्टिव होना चाहिए। बार कैन बी कलर, क्योंकि बार कलर भी हो सकते हैं। बार डायग्राम आर यूज इन बिजनेस और इकोनॉमिक्स में, दोनों तरह से यूज होते हैं। जैसे सिंपल डायग्राम मैं आपको दिखा रहा हूँ, बार डायग्राम, तो इसमें सर्टेन लिमिटेशन होते हैं। एन इंपॉर्टेंट लिमिटेशन ऑफ सच डायग्राम इज दैट दे कैन प्रेजेंट ओनली वन क्लासिफिकेशन ऑन वन कैटेगरी ऑफ डेटा। तो जैसे कि क्योंकि इसमें बायो डायग्राम में यही एक लिमिटेशन होता है कि हम एक ही तरह के डेटा को रिप्रेजेंट कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे अगर बात करें तो यहाँ पे 1991 से लेकर 95 तक जो भी प्रोडक्शन हुआ है वो हम दिखा रहे हैं। किसी फैक्ट्री में जो भी प्रोडक्शन है लास्ट टाइम्स में, जो 5 डिजीज में जो प्रोडक्शन या पॉपुलेशन हुई है वो हम दिखा रहे हैं सेक्स वाइज डिस्ट्रीब्यूशन के टर्म में। तो यहाँ पे देख रहे होंगे आप कि 1991 में 45 है, 1992 में 40 है, 1993 में 42 है, 1994 में 55 है, 40 है। तो हमने जो डिफाइन किया, जो इंटरवल, जो गैप दिख रहा है वो आपका यहाँ पे जो इंटरवल है वो आप देख रहे होंगे 1991 में जो हमने ये ग्राफ बनाया है वो आपका 45 इन द टर्म है। तो 45 इन द टर्म देखिए, 1991 में 45 तो 1998 में 45 लिखा हुआ है, 1982 में 40 है तो 40 पे बनाया गया है। एंड द डिस्टेंस जो हमने रखी है वो कॉमन रखी है, एंड विथ इज द सेम। विथ जो है वो सेम है और सिंपली एक सिंपल फॉर्म में होता है। इसमें कोई डेटा अलग से कोई डेटा नहीं है, क्योंकि ये एक सिंपल कैटेगरी को ही डिफाइन करने के लिए होता है। तो सिंपल डायग्राम में आप एक सिंपल कैटेगरी को डिफाइन करते हैं, और इसमें टाइम पीरियड, जो भी टाइम पीरियड होता है उस चीज को क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में हम सेम दिखा सकते हैं। अगर नेक्स्ट बात करें सिंपल डायग्राम के, मल्टीपल बार डायग्राम। मल्टीपल डायग्राम का यूज़ क्या होता है, जब हम कंपेयरिंग करते हैं दो से और मोर, दो से ज़्यादा स्टैटिस्टिकल डेटा को, तब हम मल्टीपल बार डायग्राम का यूज़ करते हैं। बार्स आर द कंसिस्टेंट एंड साइड बाई साइड टू रिप्रेजेंट द सेट ऑफ वैल्यूज फॉर अ कंपेरिजन। साइड बाई साइड बनाते जाते हैं और कंपेरिजन करते हैं। इन ऑर्डर टू डिस्टिंग द बार्स दे मे बी आइदर डिफरेंटली कलर और दे शुड भी डिफरेंट टाइप ऑफ क्रॉसिंग और डॉटिंग्स हम शो कर सकते हैं। मतलब डिफाइन, अगर डिफरेंस दिखाना है बार्स में तो हम डिफरेंट कलर का यूज़ कर सकते हैं या क्रॉस कर सकते हैं, डॉट बना सकते हैं, इससे हमें डिफरेंस शो करता है। तो यहाँ पे अगर हम दो से ज़्यादा का यूज़ कर रहे हैं तो हाउ टू डिफरेंशिएट, ये इंपॉर्टेंस हो जाता है कि हम किस तरह से रिप्रेजेंट कर रहे हैं और डिफरेंस हम दिखा रहे हैं। तो इंडेक्स यहाँ पे प्रिपेयर करने का जरूरत होती है, और डॉटिंग जो भी मीनिंग होता है डिफरेंस का, वो कलर या डॉट्स के थ्रू हम दिखा सकते हैं। जैसे यहाँ पे मैं आपको एक एग्जांपल के थ्रू में दिखा रहा हूँ, जहाँ पे ऑलरेडी मेंशन है एग्जांपल में, ड्रॉ मल्टीपल बार का डायग्राम बताया गया है फॉरेन डेटा का, जिसमें नंबर ऑफ ईयर्स दे रखे हैं 1998 से लेकर 2001 तक, और प्रॉफिट बिफोर टैक्स दे रखा है इन अ लाख के टर्म में, और प्रॉफिट आफ्टर टैक्स दे रखा है इन लाख के टर्म में। तो बिफोर प्रॉफिट, बिफोर टैक्स के टर्म में 195 लाख रुपीज़ है, आफ्टर टैक्स के बाद 80 लाख रुपीज़ है। तो इसको अलग अलग डिफाइन किया, देखिए यहाँ पे जैसे डायग्राम बनाया, तो मल्टीपल बाय डायग्राम में क्या किया है, एक चीज़ जो सिंगल कैटेगरी है उसको हमने लाइनिंग टर्म में, लाइनिंग टर्म में कर रखी है, और दूसरी कैटेगरी को हमने सिंपल फॉर्म में दिखा रखा है। बट दे बोथ आर ज्वाइंट ईच अदर, क्योंकि वो जो ज्वाइंट्स है दैट इज अ रिप्रेजेंट ऑफ दैट ईयर। तो ये यहाँ पे हमने जो डायग्राम बनाया है वो मल्टीपल डायग्राम में दो चीज़ों का यूज़ किया है। तो बिफोर प्रॉफिट बिफोर टैक्स जो हमारा है वो ज़्यादा है हमारा, और कंपेरेटिवली जो आफ्टर टैक्स है वो हमारा प्रॉफिट डाउन हो जाता है। तो यहाँ पे दोनों चीज़ें बहुत इजीली आप बनाते हैं, बना भी सकते हैं, डायग्राम में शो भी आराम से किया जा सकता है, और रिप्रेजेंटेशन भी बहुत क्लियर रहता है। वेरी क्लियर नाउ ऑल दीज थिंग्स। और देखिए, जो भी डायग्राम का मेन इंपॉर्टेंट पॉइंट होता है वो ये होता है कि आप चीज़ों को कैसे रिप्रेजेंट कर रहे हैं। देखिए, दो यहाँ पे ईयर है तो यहाँ पे नीचे ऑलरेडी हेडिंग इन द टर्म ऑफ द ईयर। ये प्रॉफिट की बात हो रही तो प्रॉफिट इन रुपीज़ है या इन लाख में है, तो यहाँ पे ये डिफाइन हो रहा है। अब ये मल्टीपल बार डायग्राम है तो मल्टीपल बार डायग्राम ऊपर लिखा हुआ है। एंड वॉट इज द मेन कंसर्न, आपने बार को किस तरह से रिप्रेजेंट किया, जैसे लाइनिंग में प्रॉफिट बिफोर टैक्स है और यहाँ पे प्लेन वाला प्रॉफिट आफ्टर टैक्स है, वो आप शो करना पड़ता है। ठीक है, तो इस तरह से आपका मल्टीपल बार डायग्राम बनता है। सब डिवाइडेड बार डायग्राम की बात करें, सब डिवाइडेड बार डायग्राम का मतलब यहाँ पे होता है कि जो भी वेरियस पार्ट होते हैं प्रोपोर्शन टू बी द वैल्यू गिवन इन द डेटा एंड द होल बार का रिप्रेजेंट द टोटल। डिवाइड कर देते हैं हम बार डायग्राम को इन अ सब फॉर्म, डिवाइडेशन इन द कैटेगरी फॉर्म में। तो कंपोनेंट बार डायग्राम भी बोलते हैं। सब डिविजन डिफरेंट कलर्स के क्रॉसिंग या डॉट्स से हम रिप्रेजेंट करते हैं।
The main defect of such a diagram is that all the parts do not have a common base. Common base नहीं होता है to enable one to compare accurate the various components of the data. उन सबको compare करने के लिए हमें various component of data की requirement होती है. जैसे इसमें एक example की तरह दिखा रहा हूँ. जैसे इसमें क्या है कि expenditure items दिखाया है, food, clothing, education, housing, rent और miscellaneous फॉर्म का. और दो फैमिलीज हैं, फैमिली ए और फैमिली बी हैं, दोनों का एक्सपेंसेस दिखाया है रेगुलर इन द टर्म ऑफ आइटम्स का. तो ये यहाँ पे क्या है कि ये इसको रिप्रेजेंट किया गया है सब डिवाइडेड बार डायग्राम्स. तो इस तरह के बार डायग्राम में क्या है कि आपकी जो कैटेगरीज हैं वो अलग अलग है. जैसे फूड का अलग है, क्लोथ्स का अलग है, एजुकेशन का अलग है, हाउस रेंट का अलग है, और दो फैमिली अलग अलग है. मतलब एक फैमिली का अलग है, दूसरी फैमिली का अलग है. तो हम इसको किस तरह से डिफाइन करते हैं, हम फैमिली वाइज डिफाइन करते हैं. मतलब एक ही फैमिली में जब हम बार को क्या करते हैं, कैटेगरी में डिवाइड कर देते हैं. जैसे यहाँ पे जो फूड है, जो फूड को हमने डिफाइन किया है, जो फूड को है वो यहाँ पे डॉट डॉट से डिफाइन किया गया है, और जो क्लोथिंग को ब्लैंक से डिफाइन किया गया है. यहाँ पे ऑलरेडी रिप्रेजेंट भी है फूड को कैसे डिफाइन किया, क्लोथिंग को ब्लैक से, एजुकेशन को फिर हमने हॉरिजॉन्टली लाइन से डिफाइन किया है. तो एजुकेशन को देखिए, एजुकेशन का खर्चा आप यहाँ पे आराम इजीली आसानी से समझ भी सकते हैं कि फैमिली ए का खर्चा किन चीज़ों में ज़्यादा है, फैमिली बी का खर्चा किन चीज़ों में ज़्यादा है, एक्सपेंडिचर पे ज़्यादा है. तो ये एक सब डिवाइडेड है. यहाँ पे बार को जो हम डिवाइड करते हैं तो यहाँ पे हमें उन चीज़ों को डिफाइन करना पड़ता है, वो एक सिंगल बार में रिप्रेजेंट करना पड़ता है, या तो कलर के थ्रू, या डॉट्स के थ्रू, या लाइन्स के थ्रू, यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन ऑफ डेटा होता है. तो इसको क्लियरली आप समझ सकते हैं, डैट इज़ अ हम अभी तक तो जो पढ़ रहे हैं वो सिंगल डायमेंशन की बात हो रही है. सिंगल डायमेंशन में हम सिर्फ एक ही डायमेंशन को लेके बात करते हैं. अब बात करते हैं परसेंटेज बार डायग्राम की. इसमें क्या होता है, एक्चुअल वैल्यूज होती हैं बट इन द टर्म ऑफ परसेंटेज ऑफ द होल. जो कंपोनेंट्स होते हैं, द कंपोनेंट्स आर नॉट द एक्चुअल वैल्यूज. हम एक्चुअल वैल्यूज में रिप्रेजेंट नहीं करते बल्कि परसेंटेज इन द टर्म में रिप्रेजेंट करते हैं. जो मेन डिफरेंस होता है सब डिवाइडेड बार डायग्राम और परसेंटेज बार डायग्राम का, वो ये होता है कि जो फॉर्मर द बार्स आर द डिफरेंट हाइट सिंस देयर टोटल मे बी डिफरेंट, वेयर एज द लेटर द बार आर ऑफ द इक्वल हाइट सिंस ईच बार रिप्रेजेंट 100%. जो मेन चीज़ होती है जब हम बार बनाते हैं तो एक्चुअल वैल्यूज पे जो होता है वो हम उसकी वैल्यूज पे बनाते हैं, जबकि यहाँ 100% पे बनाते हैं. तो हम वहाँ पे पूरे बार को 100% मानते हैं, बाकी वैल्यूज को हम कन्वर्ट करते हैं परसेंटेज इनका टर्म में. तो इन द केस ऑफ डेटा हैविंग अ सब डिविजन, परसेंटेज बार डायग्राम विल बी मोर अपीलिंग देन द सब डिवाइडेड बार डायग्राम. तो ये जहाँ पे अपील हो जाती है वो बहुत ज़्यादा अपीलिंग होता है, बहुत ज़्यादा ईजिली अंडरस्टैंडिंग होती है कितना परसेंटेज किस चीज़ का है, तो आसानी से इजीली समझ में आता है. जैसे एक एग्जांपल दिया है कि एग्जांपल है दो फैक्ट्री हैं, फैक्ट्री ए एंड बी है, और कुछ डेटा दे रखा है, सेलिंग प्राइस है, क्वांटिटी सोल्ड है, वेजेस है, मटेरियल है, मिसलेनियस है. तो ये सब चीज़ें रिप्रेजेंट कर रही हैं कि क्या हमारी वैल्यू है, क्या हमारा खर्चा हो रहा है. तो इसको हमने क्या किया है, जैसे हमने टोटल मान लिया आपको, जैसे 7000, ये अगर हम टोटल करते हैं फैक्ट्री ए का तो ये 7640 है. तो इसको हम 100% मान लेते हैं, इसका टोटल करते हैं तो हमारा 11655 आ रहा है, 615 आ रहा है. तो इसको 100% मान लेते हैं. तो यहाँ पे हमने 400 को परसेंटेज में कन्वर्ट किया. कितने में से 7640 का कितना पार्ट है 400, 5% है. 7640 का कितना पार्ट है 240, 3% है. तो यहाँ पे जब परसेंटेज में कन्वर्ट करते हैं तो हम इसको डिवाइड कर लेते हैं. जैसे 240 अपॉन 7640 इंटू 100 कर देंगे तो 3% आपका कैलकुलेट कर लेंगे आप. तो 3500 है, 7640 इंटू 100 करेंगे तो आपको 46 आ रहा है. तो जब हम परसेंटेज में कैलकुलेट कर लेते हैं तो देन वी मेक आर डायग्राम थ्रू आपका सब डिवाइडेंड परसेंटेज बार डायग्राम कहलाता है. इसमें भी आपने क्या किया, बार ही बनाया है, दो फैक्ट्री है, फैक्ट्री ए भी दिया दिखाया है, लेकिन और जो कैटेगरीज हैं वो आपने डिफरेंट शेड्स में दिखा रखी है, बट दैट रिप्रेजेंट ऑन द परसेंटेज, परसेंटेज के तब में डिफाइन कर रखा है. जैसे सेलिंग प्राइस है, सेलिंग प्राइस आप देखेंगे तो सेलिंग प्राइस आपकी जो है वो 400 है, जो 5% है, और इसकी 6% है. तो यहाँ पे डिफरेंस आपको देखने को मिलेगा, ये क्या है, 4% आपको देखिए, 4% यहाँ पे आ रहा है और 6% आपका यहाँ पे आ रहा है. तो दोनों में डिफरेंस है. ओके, सो सेलिंग प्राइस का अलग बना रखा है, क्वांटिटी सोल्ड का अलग, मटेरियल का अलग, मिसलिनियस का अलग. तो बार डायग्राम में जो सिंपल जो सब डिवाइडेड बार डायग्राम होते हैं उसमें सिर्फ परसेंटेज के टर्म में ही जो होता है वो हम लेते हैं. तो एक्चुअल वैल्यूज को ना लेके हम परसेंटेज में कन्वर्ट करके उन चीज़ों को डिफाइन करते हैं. अब बात करते हैं टू डायमेंशनल डायग्राम की. टू डायमेंशनल डायग्राम क्या होते हैं, जब हम रिप्रेजेंट करते हैं डेटा को
इन अ टर्म ऑफ लेंथ और ब्रेथ, विड्थ के टर्म में भी डिफाइन करते हैं. अभी तक हम क्या कर रहे थे, हाइट के टर्म में डिफाइन करते हैं, बार को हाइट के टर्म में डिफाइन करते हैं, तो सिंगल डायमेंशन. जब हम हाइट को भी फोकस कर रहे हैं और विड्थ को भी फोकस कर रहे हैं, दोनों चीज़ों को लेके हम डायग्राम बना रहे थे, दैट इज अ टू डायमेंशनल. तो सच डायग्राम और ऑल्सो कॉल्ड एरिया डायग्राम और सरफेस डायग्राम भी बोलते हैं. तो जो सब एरिया डायग्राम होते हैं वो रेक्टेंगल, स्क्वायर, पाई डायग्राम ये सब भी कहते हैं, जिसमें हम रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं. सो स्टार्ट थ्रू अ रेक्टेंगल. रेक्टेंगल्स आर यूज टू रिप्रेजेंट द रिलेटिव मैग्नीट्यूड ऑफ टू और मोर वैल्यूज. इसमें क्या होता है, जो रेक्टेंगल्स को रिप्रेजेंट करते हैं वो दो वैल्यूज को रिप्रेजेंट करते हैं, टू और हो सकता है दो या दो से ज़्यादा वैल्यूज को रिप्रेजेंट कर सकते हैं. तो इसमें क्या करते हैं, हम जो भी एरिया है उसको प्रोपोर्शनली, प्रोपोर्शन के अकॉर्डिंग डिफाइन करते हैं. ठीक है, रेक्टेंगल्स आर प्लेस साइड बाई साइड फॉर अ कंपेरिजन. हम साइड बाई साइड कंपेरिजन के लिए भी यूज करते हैं. रिप्रेजेंट फिगर एज दे गिवन और मे कन्वर्ट दम द परसेंटेज एंड दैन सब डिवाइड द लेंथ इनटू द वेरियस कंपोनेंट्स. इस तरह में हम डिफाइन करेंगे. तो यहाँ पे एक एग्जांपल देख लेते हैं. जैसे आपको फैमिली ए फैमिली बी का है और इनकम जो है वो 5,000 है और फैमिली बी की इनकम जो है वो 8,000 है. तो उसमें क्या है कि फूड और क्लोथिंग पे कितना एक्सपेंसेस हो रहे हैं, ये सब चीज़ें डिफाइन हो रही है. तो फूड और क्लोथिंग, हाउस रेंट, फ्यूल एंड लाइटिंग, मिसलिनियस जो भी खर्चा है वो हमने इस तरह दिखाया और उसको क्या कर लिया, हमने परसेंटेज के टर्म में कन्वर्ट कर लिया. परसेंटेज के टर्म में कन्वर्ट किया तो जो भी परसेंटेज था हमारा उसमें ये सारे परसेंटेज आ गए. फूड पे हमारा कितना परसेंट खर्च हो रहा है, 40% खर्च हो रहा है फैमिली ए का. क्लोथिंग पे कितना परसेंटेज कम हुआ है, 20% का. फैमिली बी पे कितना खर्च हो रहा है, 31% फैमिली बी पे. और क्लोथिंग पे कितना जा रहा है, 25% खर्च हो रहा है. तो जब हमने इसको परसेंटेज के टर्म में कन्वर्ट कर लिया तो जब हम डिवाइड करते हैं तो सब डिवाइड परसेंटेज रेक्टेंगुलर डायग्राम में हम दिखाते हैं. तो यहाँ पे जो हम दो चीज़ें दिखा रहे हैं वो लेंथ भी दिखाते हैं कि जो फैमिली ए है वो कहाँ से है, 0 to 5,000 है, मतलब 0 to 5,000 यहाँ तक का. और फैमिली बी जो 0 to 8,000 है, मतलब 5,000 और 8,000 में आपको डिफरेंस दिख रहा होगा. इसमें विथ का भी डिफरेंस है, विथ इज ऑल्सो डिफाइन द डिफरेंस. विथ का भी और लेंथ का भी, दोनों टर्म में हम दिखा रहे हैं, विथ और लेंथ के टर्म में. वैसे यहाँ पे जो दिखाया जाता है, अगर यहाँ 0 to 5,000 है तो 0 to 8,000 यहाँ पे माना जाता है. ठीक है, और डिफरेंट चीज़ें जो भी है परसेंटेज के, जैसे हम सब डिवाइड में परसेंटेज के टर्म में डिफाइन करते हैं, वैसे ही हमने यहाँ पे भी सब डिवाइड जो किया हुआ है वो परसेंटेज के टर्म में डिवाइड करते हैं. तो यहाँ पे दोनों चीज़ों की इम्पोर्टेंस ही रहती है, लेंथ की भी और विड्थ की भी. अगर हम स्क्वायर की बात करते हैं तो रेक्टेंगुलर मेथड जो होता है डायग्राम को थोड़ा सा डिफिकल्टी यूज होता है. आइटम्स बहुत ज़्यादा वाइडली हो जाते हैं, वेरी करना, डिफरेंस करना बहुत ज़्यादा मुश्किल हो जाता है. तो वहाँ पे हम स्क्वायर डायग्राम को यूज़ करते हैं. सिंपली होता है स्क्वायर रूट ऑफ द वैल्यू ऑफ द वेरियस डेटा इन द डायग्राम, देन सेलेक्ट अ सुटेबल स्केल टू ड्रॉ द स्क्वायर्स. क्या करते हैं, हम स्क्वायर कर लेते हैं एरिया का. जैसे क्या है कि आपको एक एग्जांपल दे रखा है कि यील्ड ऑफ राइस किलोग्राम पर एकर ऑफ 5 countries, जो हमारी दे रखा है कि पर एकड़ में कितना मतलब अनाज होता है. तो 6,400 US में होता है, ऑस्ट्रेलिया में 1,600 होता है, UK में 2,500, कनाडा में 3,600, इंडिया में 4,900. तो अगर इसको हम स्क्वायर डायग्राम की तरह रिप्रेजेंट करें तो 6,400 का स्क्वायर रूट हो जाएगा, आपका रूट निकालेंगे तो 80 हो जाएगा, 1,600 का 40 हो जाएगा, 2,500 का आपका 50 हो जाएगा, 3,600 का 60 हो जाएगा, 4,970 हो जाएगा. अब साइड ऑफ द स्क्वायर सेंटीमीटर के टर्म में बात करें तो ये जो साइड ऑफ स्क्वायर इन सेंटीमीटर के टर्म में बात हुई है तो 80 square feet हो रहा है. तो 80 का क्या हो जाएगा, आपका 4 इन द टर्म आ जाएगा. ठीक है, यहाँ पे आपका ये आ जाएगा 60 का 3 हो जाएगा, 70 का 3.5 हो जाएगा. साइड ऑफ द स्क्वायर इन द सेंटीमीटर आपने डिफाइन कर दिया कि इतना हो रहा है. अगर हम टोटल मिला के देखें, 4 2 6 6 2 8 8 3 11 3 15 14 साइड ऑफ द स्क्वायर सेंटीमीटर. जस्ट अ मिनट, हम यहाँ पे क्या करते हैं, स्क्वायर रूट ऑफ द वैल्यूज इन वेरियस आइटम देन टू बी शो इन द डायग्राम एंड देन सेलेक्ट अ सुटेबल स्केल टू ड्रॉ द स्क्वायर्स. अब यहाँ पे जो है हमने डिफाइन किया है कि 40 को हम कितना ले रहे हैं, अगर 40 सबसे जो छोटी वैल्यू है, अगर छोटी वैल्यू है तो 40 को हमने 2 ले लिया. पहले इसमें देखते हैं कि हमने सबसे छोटी वैल्यू कौन सी है. तो 40 को हमने अगर 2 ले लिया है तो 40 से 2 गुना कितना हो गया, 80 हो गया. तो 2 × 4 हो गया. 40 से 50 है तो क्योंकि 4 हम ले रहे हैं, हर एक 10 पर पॉइंट पे हम 40 पे हम कितना 2 पॉइंट ले रहे हैं, तो 50 50 पॉइंट का डिफरेंस है.
तो 50 पे हम कितना लेंगे, 2.5 लेंगे, 60 पे हम कितना लेंगे, 3 लेंगे, 70 को, तो एक सुटेबल स्केल मान लिया आपने, सबसे छोटी वैल्यू को अगर 2 मान लिया तो उसके बिहा पे हम सेंटीमीटर में निकालते हैं और उसको एक स्क्वायर बॉक्स के टर्म में डिफाइन कर देते हैं। तो वो स्क्वायर बॉक्स जो है डिफाइन कर दिया इस टर्म में, तो हमारा जो ये स्क्वायर बॉक्स डिफाइन कर दिया, दैट इज अ स्क्वायर डायग्राम। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं पाई डायग्राम और सर्कुलर डायग्राम की। इट इज अ मोस्ट इंपॉर्टेंट डायग्राम टू शो द ऑल द डेटा इन अ वेरी इजिली वे। तो इस टाइप में क्या होता है, हम सर्किल में जो भी है होता है वो सर्किल में प्रोपोर्शन में दिखाते हैं और प्रोपोर्शन टू द स्क्वायर ऑफ इट्स रेडियस में हम उस चीज़ को दिखाते हैं। कंपेरिजन करने के लिए पाई डायग्राम का यूज़ होता है परसेंटेज बेसिस पे, और परसेंटेज बेसिस पे होता है। ड्रॉ पाई डायग्राम ऑन द फॉलोइंग डेटा ऑफ द प्रोडक्शन ऑफ शुगर इन क्वांटाइज। अगर एग्जांपल के टर्म में देखें तो क्यूबा में इतना शुगर प्रोडक्शन होता है, ऑस्ट्रेलिया में 47, इंडिया में 35, और बात करें जापान में 16 होता है, इजिप्ट में 6 होता है। तो ये सब चीज़ें हैं हमारी जो परसेंटेज के टर्म में दिखाना है हमें पाई डायग्राम के थ्रू। तो पाई डायग्राम में क्या होता है कि पाई डायग्राम में आपको हमने क्या किया है, जो प्रोडक्शन था उसको हमने क्या किया, इन द टर्म ऑफ डिग्री में डिफाइन कर दिया। जैसे 62 को डिवाइड किया तो 360 डिग्री, मतलब 166 टोटल था। तो पाई डायग्राम में क्या होता है, पाई डायग्राम में जो भी होता है वो पूरा स्क्वायर, मतलब पूरा सर्किल होता है। तो एक सर्किल जो होता है वो 360 डिग्री का होता है। तो यहाँ पे डिग्री इन द टर्म डिवाइड कर दिया, तो अगर हम टोटल करेंगे तो टोटल जो क्विंटल जो प्रोडक्शन होता है वो 166 होता है। तो 166 को हम रिप्रेजेंट करें 360 डिग्री से, तो 62 क्या आएगा, 62 जो क्विंटल आएगा वो कितना आ रहा है, 134 आ रहा है। ठीक है, तो ये कैसे निकाला हमने, 62 को इंटू कर दिया 360 से, 166 किया तो 134 आ गया, तो 102 आ जाएगा, 76 आ जाएगा, 35, 30 आ जाएगा। तो जब इसको बनाते हैं तो उसी डिफाइन तरीके से हम पाई में एक सर्कल में डिज़ाइन करते हैं, डिग्री के बिहा पे, रेडियस पे जो भी हम चीज़ें होती हैं उसी के बिहा पे हम डिज़ाइन करते हैं, और बहुत इजीली इसको आराम से हम कर सकते हैं, डिफाइन कर सकते हैं। तो पाई के टर्म से ये चीज़ हो सकता है। अगर बात करें थ्री डायमेंशन डायग्राम की, तो उसमें आपका होता है वॉल्यूम डायग्राम इज द फर्स्ट पार्ट, थ्री डायग्राम भी। तो इसमें क्या होता है, क्यूब भी होते हैं, सिलेंडर भी होते हैं, स्फीयर भी होता है, इन तीनों चीज़ों को तीन डायमेंशन के थ्रू दिखाते हैं। इसमें आपको तीन डायमेंशन जो होते हैं वो लेंथ भी होता है, विड्थ भी होता है और हाइट भी होती है। इन तीनों को हम लेते हैं, तीन डायमेंशन का मतलब है लेंथ, विड्थ और हाइट। तो जो भी फिगर बनता है, ऑफ ऑल द फिगर मेकिंग ऑफ क्यूब इज इजली होता है। साइड ऑफ क्यूब इज ड्रॉन अ प्रोपोर्शन टू द क्यूब रूट ऑफ द मैग्नीट्यूड ऑफ डेटा, क्यूब्स रूट कर देते हैं और लॉग के थ्रू हम इसको सॉल्व करते हैं, इन डिवाइडेड बाय 3 एंड द एंटी लॉग वैल्यूज विल बी क्यूब रूट। अब जैसे देखिए इसमें एग्जांपल दे रखा है कि नंबर ऑफ कैटेगरी दे रखी है अंडर ग्रेजुएट, ग्रेजुएट्स और प्रोफेशनल्स की। अंडर ग्रेजुएट है, पोस्ट ग्रेजुएट्स हैं, प्रोफेशनल्स हैं, तो उनकी एक कैटेगरी दे रखी है। सो इसमें क्या है कि अंडर ग्रेजुएट और पोस्ट ग्रेजुएट प्रोफेशनल की कैटेगरी है, नंबर ऑफ स्टूडेंट्स दे रखे हैं 64,000 है, 27,000 है, 8,000 है। तो यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स कैटेगरी दे रखी है। तो अगर इसकी बात करें, अगर हम इसको दिखा रहे हैं तो हम क्या कर रहे हैं, तो साइड्स को हम क्या करें, क्यूब के रूट में दिखाते हैं। तो 64 का क्यूब रूट, मतलब क्यूब रूट निकालें 64,000 का, तो 40 आएगा, 37,000 का 30 आएगा, 8,000 का आपका 20 आएगा। तो क्यूब रूट दिखा दिया। अब सबसे जो छोटी वैल्यू है उसमें 20 को हमने क्या मान लिया, 2 सेंटीमीटर मान लिया। तो 20 को 2 सेंटीमीटर मानने का मतलब है 10 सेंटीमीटर, एक 10 जो है, 10 जो है आपका है वो 1 सेंटीमीटर को रिप्रेजेंट किया। तो 20 कितने का, 2 को हो गया, 33 को हो गया, 44 सेंटीमीटर को हो गया। तो जो स्क्वायर बनाएंगे, जो हम बना रहे हैं यहाँ पे, वो दोनों टर्म से डिफाइन कर रहे हैं। देखिए लेंथ भी है, हाइट भी है और विड्थ भी है। तो जो भी हम स्क्वायर बनाएंगे यहाँ पे वो लेंथ, हाइट और विड्थ तीनों के लिए बनाएंगे। तो ये 3 सेंटीमीटर, ये 4 सेंटीमीटर का लाइन होगी, ये 3 सेंटीमीटर की लाइन, ये 2 सेंटीमीटर की लाइन। तो इससे तो हम दिखा सकते हैं कि किसकी कैपेसिटी ज़्यादा है। अंडर ग्रेजुएट्स की जो जो नंबर ऑफ स्टूडेंट्स हैं वो आपको इजीली समझ में आ रहे होंगे, नंबर ऑफ स्टूडेंट जो है वो अंडर ग्रेजुएट्स में ज़्यादा है, पोस्ट ग्रेजुएट्स में कम है कंपेयर देन अंडर ग्रेजुएट्स, और प्रोफेशनल में और कम है। तो इस तरह से हम डिफाइन कर सकते हैं। पिक्टोग्राम एंड कैटोग्राम को भी डिफाइन कर सकते हैं। पिक्टोग्राम जो होता है वो रिप्रेजेंटेशन होता है, सच अ लाइन और बार बट रियली डिपिक्ट द काइंड ऑफ डेटा वी आर डीलिंग विद इट। पिक्चर्स आर अट्रैक्टिव एंड इजी टू कम्प्रीहेंड एंड एज सच दिस मेथड इज पर्टिकुलरली यूजफुल इन प्रेजेंटिंग स्टैटिस्टिक्स टू द लेमैन। व्हेन पिक्टोग्राम आर यूज्ड, डेटा रिप्रेजेंट थ्रू अ पिक्टोरियल सिंबल दैट इज केयरफुली सिलेक्टेड। जो भी पिक्टोग्राम में या कार्टोग्राम में होता है, जब हम
पिक्चर्स यूज़ करते हैं उस चीज़ का, पिक्चर्स या किसी तरह के डिफाइन करते हैं या स्टैटिस्टिकल रिप्रेजेंट करने के लिए हम पिक्स का डिफाइन करते हैं, तो वहाँ पिक्टोरियल डायग्राम आता है। कैटोग्राम डायग्राम और स्टैटिस्टिकल मैप आर यूज टू गिवन अ क्वांटिटेटिव इन्फॉर्मेशन या जोग्राफिकल बेस पे देता है। स्पाटियल डिस्ट्रीब्यूशन को यहाँ पे डिफाइन करता है। द क्वांटिटी मैन कैन शो इन अ मैनी वेज सच एज थ्रू अ शेड्स होते हैं, कलर्स होते हैं, डॉट्स होते हैं, तो जोग्राफिकल यूनिट को डिफाइन करने के लिए होते हैं। इसमें कई सारी चीज़ें आ जाती हैं जैसे ग्राफ। इसके बाद हम जो स्टडी करेंगे वो ग्राफ की स्टडी करेंगे। तो ग्राफ क्या होता है, एक विजुअल फॉर्म होता है स्टैटिस्टिकल प्रेजेंटेशन का। ये मोर अट्रैक्टिव होता है देन अ फिगर और टेबल्स का। कॉमन मैन आसानी से मैसेज गेन कर लेता है ग्राफ का। कंपैरिजन आप बहुत आसानी से कर सकते हो ऑल ग्राफ के थ्रू। तो ग्राफ में कई सारी चीज़ें होती हैं जैसे हिस्टोग्राम, फ्रिक्वेंसी पॉलीग्राम, फ्रिक्वेंसी कर्व, ऑगिव, लॉरेंज कर्व। तो ये सारी चीज़ें हमारे ग्राफ में स्टडी करनी होती है। आई थिंक कि ग्राफ का हम चैप्टर जो है वो नेक्स्ट टाइम में लेंगे। अभी के लिए हम इतना ही रिवाइज करते हैं सेकंड डायमेंशन में, जंप फर्स्ट सेकंड और डायमेंशन का। तो जो मेन इंपॉर्टेंट बात है वो अब आपका है, जैसे हिस्टोग्राम है, फ्रिक्वेंसी पॉलीगन है, फ्रिक्वेंसी कब है, ओगिव है, लॉरेंज कब है। तो इन दिस क्लास आई थिंक कि हम यहीं पर अभी रुकते हैं और इसके बाद जो नेक्स्ट क्लास है उसमें इन सारी चीज़ों ग्राफ को हम क्लियर करेंगे। तो आई थिंक गाइस इसको रिवाइज करते रहिए। कोई भी अगर किसी भी तरह की परेशानी होती है इन टर्म ऑफ ड्रॉ करने में तो एक बार रिवाइज करिए। अगर नहीं होता है उसमें भी इश्यूज आते हैं तो यू आस्क द क्वेश्चन हियर। आई थिंक अब नेक्स्ट सेशन, वेट द नेक्स्ट सेशन एंड रिवाइज ऑल दीज थिंग्स। थैंक यू क्लास एंड होपफुली आपको सारी चीज़ें समझ में आ रही होंगी और आप लगातार इन चीज़ों को रिवाइज कर रहे होंगे।